अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये एक वेल्डिंग प्लांट है चाइना का। मैंने चेक किया तो इसके आईजीबीटी ख़राब थे। ये आईजीबीटी मैंने निकाला हुआ है, ये भी ख़राब है। 60 40 60। ये दूसरा भी चेक करते हैं अभी, शायद ये भी ख़राब हो। ये बिल्कुल शॉर्ट है, देखिए मीटर से चेक किया, बिल्कुल शॉर्ट फुल। दूसरा चेक किया, ये भी ख़राब है। ये लाइन भी इसकी ब्रेक है, देखिए सड़ी हुई लाइन, स्पार्किंग वगैरह हुई है, इससे लाइन भी ड्रॉप हो गई। ट्रांसफर ने बाहर आईजीबीटी बाहर निकाले। बाहर निकाल के हमने ये पहले साफ़ करना है, फिर इसकी ड्राइव पे रेजिस्टेंस लगी होती हैं, वो हमने लाजमी चेक करनी है। जो यानी गेट पे जो रेजिस्टेंस लगी होती है अक्सर ख़राब हो जाती है, वो हमें चेक करनी है मीटर से। ठीक है, बिल्कुल ठीक। रेजिस्टेंस है, क्लियर है। अब इसमें हम बेफिक्र होकर ट्रांजिस्टर लगा सकते हैं। प्रिंट को साफ़ कर लें अच्छी तरह। किसी चीज़ की अगर समझ ना आए तो व्हाट्सएप पे नंबर पे आप पूछ सकते हैं, यहाँ कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और मुकम्मल वीडियो देखें ताकि मुकम्मल बात आपको समझ में आ सके। आईजीबीटी लगा के हमने वोल्टेज चेक किए। 55 से 65 वोल्ट तक इसके आ सकते हैं। तो ये तकरीबन 52 वोल्ट हैं जो आ रहे हैं। आईजीबीटी लेके हमने हीट सिंक में कसना है। ये 40 एम्पेयर और 600 वोल्ट का आईजीबीटी होता है। 40 एंड 60 तकरीबन लगा होता है इसमें। या के 75 भी आप लगा सकते हैं। अच्छी तरह सोल्ड करना है। सोल्ड करने के बाद हमने सप्लाई इसको दी और चेक किया आया वोल्टेज आ रहे हैं, तो वोल्टेज ठीक है। डिजिटल मीटर पर चेक करते हैं। ये डिजिटल मीटर, ये 62 वोल्ट इसके आ रहे हैं। ये बिल्कुल क्लियर है। अब इसको हम फिट करेंगे बॉडी के अंदर, ताकि इसकी वेरिएबल वगैरह उधर ही लगी होती है। ये वायरें लगा के बॉडी के अंदर फिट किया।
पेज अच्छी तरीके से टाइट करने हैं। पेज लूज़ नहीं रहने चाहिए, क्योंकि इन पर ही ये इसका लोड चलता है। अगर पेज लूज़ होगा तो ये स्पार्किंग करेगा। ग्रीन लाइट ऑन हो गई, बिल्कुल ठीक। इसके सिर्फ 2 IGBT ख़राब थे और लाइन डैमेज थी। ये स्पार्किंग देखें, बिल्कुल ठीक। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, लाइक और सब्सक्राइब। हाँ जी लगा, चलो ना चलो इन्वर्टर। ZX DC इन्वर्टर। वेल्डिंग प्लांट ऑल क्लियर। सब्सक्राइब माई चैनल। अस्सलाम वालेकुम।